क्या नाम है आपका? बेहरू सिंह। क्या तकलीफ हो रही है अभी आपको? सर कंधे में अत्यधिक दर्द है। कितने टाइम से तकलीफ है ये करीब 3 महीने से है। 3 महीने से। जी। उस टाइम कुछ इलाज लिया उसके बाद आपने? हाँ लिया था सर। उससे कुछ आराम पड़ा? बीच में आराम पड़ा था, एक प्रेशर गया था पर फिर वापस हो जाता है। ठीक है, अभी हम आपका इलाज करेंगे। जी। पहले बार इलाज करने के बाद आपको कैसा महसूस हुआ फिर आप बताइए। अंकल, अपन ने जो इलाज किया, इलाज कराने के बाद अभी आपको कैसा लग रहा है? सर 40% ठीक लग रहा हूँ। पीठ में भी कम दर्द हो रहा, हाथ में भी दर्द कम हो रहा। पहले से अच्छा महसूस कर रहे हैं? जी। हल्का महसूस कर? जी। ठीक।